तो राम राम जी गाइज, आज हम बात करने वाले हैं जो कि वन ऑफ द मोस्ट इंस्पायरिंग कंटेंट क्रिएटर, बेस्ट एक्टर, डांसर नहीं है। ये उनका वहम है। तो आज हम उसी वहम को उतारने के लिए अदनान 07 की बात करने वाले हैं, जो कि छपरी के नाम से भी प्रसिद्ध है। दूसरों के गाने और डायलॉग पर अपनी रामकली और मुंह हिलाते हुए इन्हें शोभा नहीं देता, क्योंकि ये रामकली और मुंह हिलाना बस एक ही जगह काम आता है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? तो मैं यही कहना चाहूँगा कि उल्टे सीधे काम छोड़कर एक मस्त गोलगप्पे की रेडी लगाओ, जिसका नाम रखो अदनान के चुसेले गोलगप्पे। अबे नहीं यार, तुम्हें ये काम भी तो शोभा नहीं देगा, क्योंकि तुम तो मीठे और आजकल के यूथ को तीखा खाना पसंद है। तो बस इतना ही। अगर आप लोगों को भी अदनान के चुसेले गोलगप्पे नहीं खाने तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। जेब में था चिल्लर, साथ वाले किल्लर, काम करे कांड वाले लाइफ में।